दिल्ली के रविज्ञान भवन में राष्ट्रीय परीक्षा बोर्ड स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय भारत सरकार के अधीन एक स्वत निकाय का 22वां दीक्षांत समारोह माननीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा डिग्रियां प्रदान की गई। विज्ञान भवन से खबर जोगिंदर डोगरा, आकलन न्यूज। Kindly remain standing for the national anthem, please. And we wish eternal prosperity for everyone. Presenting a song. And also a beautiful Krishna idol. Thank you very much. We now come to the formal commencement of the convocation. May I request Dr. Abhijit Sheth, President, National Board of Examination Medical Sciences, to declare the 22nd convocation of the NBEMS open. As part of the 22nd convocation ceremony. Please welcome on stage Dr. Sridevi M, Specialty Anesthesiology. As Dr. Sridevi gets the gold medal and the certificate, Dr. Neetu Mariam Alex. She has secured highest marks in general medicine specialty. Dr. Kuchismita Chakravarti. Topper in the specialty of general surgery. I should now receive the gold medal and the certificate from the Honorable President of India. Please welcome on stage Dr. Chandana K.S., gold medalist, topper in heart and gynecology. Please welcome Dr. Shah Chalin Sunil. Dr. Sunil has secured highest marks in ophthalmology. The next gold medalist, we'd like to invite on stage Dr. Tejasvi B.G. Topper in orthopedics.
मेस्ट राउंड ऑफ अप्लॉज प्लीज वेलकम डॉक्टर गौसल्या रामास्वामी. Copper is the specialty of pediatrics. And Dr. Gauthalia received the gold medal and the certificate from the Honorable President of India. I'd like to invite Dr. Varna Dharan, specialty radiodiagnosis. These are called the NBEMS Presidential Medal of Merit. The first is a posthumous award conferred upon Dr. G. G. Lakshman Prabhu. I'd like to invite him to say his wife, Srimati Kavita Anand Prabhu. We remember Dr. Lakshman Prabhu fondly today, Professor Kasturba Medical College, Bangalore, for his commendable work in NBEMS Professional Committee for Communication Skill Development. Dr. Lakshman Prabhu was an eminent urologist. The NBEMS Presidential Medal of Merit is being awarded to Dr. Rakesh Sharma. Member of the Learning Board and OSD to President, National Board of Examination in Medical Sciences, as Dr. Rakesh receives the gold medal. The Presidential Medal of Merit, Dr. Rakesh has contributed to many reforms in the functioning of NBEMS. Thank you very much. National Board of Examinations in Medical Sciences ke is Vikram Samarha mein uposti. अध्यक्ष डॉक्टर अभिजात सेठ जी, विभाग के सचिव श्री अपूर्व चंद्रा जी, यूरोलॉजी सोसाइटी के पूर्व अध्यक्ष प्रोफेसर महेश देसाई जी, गणमान्य अतिथियों, शिक्षकगण एवं विद्यार्थीगण, देवियों और भक्तजन, आज डिप्लोमा डॉक्टरेट और MBEMS से जुड़े वर्तमान और पूर्ववर्ती लोगों को भी सराहना करते हैं. मुझे बताया गया है कि MBEMS के प्रयासों से देश में विशेषज्ञों डॉक्टरों की उपलब्धता में काफी वृद्धि हुई. मुझे विश्वास है कि यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड्स ऑफ एजुकेशन एंड एग्जामिनेशन के लक्ष्य को तो आप सब हासिल करते ही रहेंगे, साथ ही साथ भारत में स्वास्थ्य सेवा के प्रतिमानों को विश्व स्तरीय बनाने के प्रयासों को कि आज उपाधियां प्राप्त करने वाले लोगों 12,400 विद्यार्थियों में छात्राओं की संख्या छात्र से लगभग 750 अधिक है. प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों में भी छात्राओं और छात्रों की संख्या 35 का अंतर है, यानी छात्राओं की संख्या अधिक. परिवार से बाहर भी समाज में सार्वजनिक क्षेत्र में लड़कियों को अपनी सुरक्षा तथा समाज की स्वीकृति के बारे में अतिरिक्त सचेत रहना पड़ता है. ऐसे परिवेश में योग्यता के सर्वोच्च मानकों पर अपनी श्रेष्ठता सिद्ध करने हमारी बेटियों नए भारत का नए चित्र प्रस्तुत कर रहे हैं. मैं यहाँ उपस्थित सभी बेटियों को हृदय से साधुवाद देती हूँ. योगदान देने के लिए मैं NBEMS की पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देती हूँ. मैं छात्राओं के परिवारजनों की विशेष प्रशंसा करती हूँ. प्रिय विद्यार्थी, आप सब स्पेशलिस्ट डॉक्टर से देश की स्वास्थ्य सेवा व्यवस्था में आपका उच्च स्थान है. आप सभी जानते हैं कि अलग अलग तरह के मेडिकल इमरजेंसीज का समाधान करने के लिए अलग अलग समय सीमाएं मानी जाती, जान बच जाती और वो ठीक हो जाती है.
आप जैसे विशेषज्ञ चिकित्सकों में विशेष संवेदक सिद्धि होनी चाहिए और होगी भी। मुझे विश्वास है कि आप सब कभी किसी इमरजेंसी पेशेंट को कहीं और जाने के लिए नहीं कहेंगे। हो सकता है कि उस मरीज को उसके शुभ चिंतक किसी तरह शायद पहले ही आपके क्लिनिक तक आए होंगे। न्यायपालिका के क्षेत्र में कहा जाता है डॉक्टर महेश देसाई जी, ऑल माय कलीग्स ऑफ द डायस, जीबी वार्ड मेंबर्स, ऑल रिस्पेक्टेड सीनियर फैकल्टीज एंड गेस्ट, ऑल एस्पिरेटिंग स्टूडेंट्स एंड देयर प्राउड पेरेंट्स, लेडीज एंड जेंटलमैन, ऑन बिहाफ ऑफ द नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन वी वेलकम ऑल ऑफ यू ऑन द 22nd कॉन्वोकेशन ऑफ नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन इन मेडिकल साइंसेज। जब चिकित्सक मरीज को केवल अपनी विशेषज्ञता की दृष्टि से देखने लगते हैं, उदाहरण के लिए कार्डियक के विशेषज्ञों को हमेशा यह ध्यान रखना है कि मरीज को शरीर केवल कार्डियो वास्कुलर सिस्टम नहीं है। उसी तरह न्यूरो फिजिशियन और सर्जन को भी ये ध्यान देना है कि मरीज की गैस्ट्रो इंटेस्टिनल ट्रैक्ट को ठीक रखना भी अपना ही इतना ही जरूरी है। सुपर स्पेशलिस्ट के परामर्श के बीच मरीज समझ ऑफ द नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन इन मेडिकल साइंसेज। डू यू सॉल्वली and sincerely promise and declare that the utmost of your opportunity and ability you will use your knowledge for the promotion of learning in the field of medical science and in the service of your professional colleagues. Do you solemnly and sincerely promise that you will faithfully and diligently fulfill the duties of profession in the field of medical science to which you will eventually belong, and that you will on all occasion maintain its purity and reputation. 38 degrees to the candidates across the country from 20